मीटिंग फैसला लिया जी जो पंजाब के प्रधान श्री बीजी कालड़ा जी वालों जी कॉल आ साडी वागे पुराने मंडी के 5 तरीक नूं असीं एक रोस वजो उठ रख्या गा भी जिहड़ा अपने सेंटर सरकार एक तो साढ़े आढ़तियां 131 करोड़ रुपया बकाया रहिंदा जी तो पिछले साल का उस तो बाद जी जिमीदार की जमाबंदी है तो एक सीधी पेमेंट आ ये रोस वजो असी उत्थे बागे पुराने आपदा सारे आढ़ती भाईचारे मनीम साढ़े मजदूर सारे असी इकट्ठे होकर जावांगे उहदे संबंध च विचार करन वास्ते असी अज दी मीटिंग रखी है भी असी वध तो वध 5 तरीक नूं उत्थे आपदी शमूलीयत कर सके। कोई धरने धुरने लाउण दा वी होया जी? नहीं फिलहाल धरनिया का कोई नहीं जिहा जी सानू कॉल होगी कोई हड़ताल की जो मीटिंग दे विच फैसला होगा उत्थे जाणी मतलब ये मनो भी पंजाब प्रधान वालों भी राय करन वास्ते ही सारे आढ़तियां का भी जिमें उत्थे राय मशवरा हो उहदे हिसाब नाल अगे का प्लैन हो। मुख्यमंत्री ने भी अज अखबार दे विच कहा कि मैं आढ़तियां दे बिल्कुल नाल खड़ा 131 करोड़ वाली विगा दे उहनां के पैसे दिलवावांगे। हाँ जी तुहानूं लगदा है कि पंजाब सरकार है जिहड़ी आढ़तियां दे नाल है? देखो जी असली तो हूँ जिम्मे कहते हो पता लगू हूँ तक हाँ जी भी पंजाब सरकार का यह है जी भी मतलब जिम्मे हम चलो विश्वास दवाया मुख्यमंत्री साहब ने भी सानू लगता है भी चलो कुछ तो मसला हल होगा कुछ तो बूर पेगा बाकी जिम्मे उत्थे पंजाब लैवल की जो होगा उस हिसाब से असं डिसीजन लवेंगे अगला भी जो हड़ताल आ जा कुछ भी आ। हाँ जी 5 तरीक तो बाद मीटिंग का यही है जी भी पंजाब सरकार तो साढ़े नाल खड़ी आ ਤੇ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਅੜਿੰਗ ਹੋਈ ਪਈ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧੀ ਪੇਮੈਂਟ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਦੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਪਾਉਣੀ ਆ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਸੈਂਟਰ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਝੁਕਦੀ ਹੈਗੀ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਲੈਂਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆ ਪੀਯੂਸ਼ ਗੋਇਲ ਨੇ ਲੈਟਰ ਲਿਖਿਆ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸਿੱਧੀ ਪੇਮੈਂਟ ਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਇਤਾਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲਵਾਂਗੇ ਹਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਆੜਤੀ ਕੀ ਕਰਨਗੇ? ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਸਾਡੀ 5 ਤਰੀਕ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਆ ਜੀ ਬਾਗੇ ਪੁਰਾਣਾ ਉੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਬਾਡੀ ਫੈਸਲਾ ਲਊ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਜੀ ਜੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਟਾਰੀ ਵਿਖੇ ਅਨਾਜ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਾਲ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਰੈਲੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਆਪਣੇ ਚੌਥੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਅਟਾਰੀ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਗੁਰਜਾਰ ਸਿੰਘ ਅੜੀਕੇ ਨੂੰ 2022 ਦੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਲਈ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰਿਆ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਮੰਗ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੀ ਲੜੀ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਅਟਾਰੀ ਦੀ ਅਨਾਜ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਗਲੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਬੜੀ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 4.5 ਸਾਲ ਲਗਭਗ ਹੋ ਚੱਲੇ ਆ ਤੇ 4 ਸਾਲ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੱਸਾ ਰਹੋ ਆ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਲੀਆਂ ਕਰਨ ਦਾ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਲੋਕ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਿਤਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਨਾ ਪਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪਛਤਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਨੂੰ ਲੱਗਾ। ਤੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕਾਫਲਿਆਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀਆਂ ਟਰਾਲੀਆਂ ਆਪ ਲੈ ਕੇ ਆਪ ਚਲਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2022 ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਹੁਤ ਭਾਰੀ ਬਹੁਤ ਨਾ ਬਣੇਗੀ ਔਰ 4.5 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਵਰਗ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੌਲਤਾ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਸੀ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆ ਵਪਾਰੀ ਆ ਅੱਜ 6-7 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਨੂੰ ਜਾ ਸਕਿਆ ਵੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੱਲ ਕਰਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਟੇਟ ਦੇ ਸੂਬੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਡ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਹੁਣ ਪਛਤਾਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਜੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪੀਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੱਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਿਕਲ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜੇ ਮਾੜੀ ਕਾਰਜਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੋਈ ਹੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੜੀ ਭਾਰੀ ਬਹੁਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚੋਂ ਕਾਫਲਿਆਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਗੁੱਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸਾਡਾ ਘਰ ਘਰ ਨੌਕਰੀ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਰਜ਼ੇ ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਬੱਚੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਸੁਪਨੇ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ
प्रधान साहब श्रोमणी अकाली दल के साथ सुखबीर सिंह बादल साहब थोड़े समय च आ रहे हैं, उन्होंने संबोधन करना आ के संगतर मैं सारिया संगत काफले जो है धनबाद भी करना आशा के आने वाले समय के बहुत भारी सरकार अगर लैके लागे होगी। सात महीने हो गए सरकार रह चुकी है, सरकार सात महीने रह गए हैं, उन्होंने कल बसा फ्री कर दी लेडीज जड़िया बसा कल चलाई फ्री। देखो वो लोगों के हम इतों भजाने वाली गल आ, हूँ पाँच चार महीने के किनिया बीबिया बेचारियां बह जानियां तो किन्ना घर अच्छा काम कार जरा लोगों का जानू कि टाइम बहुत घट ही होंगे, वो देखो लोगों के बनाया भी नाना जोड़ा मैनीफेस्टो ही करजा माफ का जो नौकरियां देने का जूजा सारी ये गल् विचे रह गई वो देना कि इन्ना मा नाम मात्रा की गल हुई एड्डी वीड्डी गल हुई जे कि कुछ नहीं सोचा उन्होंने भी सोचा मैंने भी अच्छ किसान सब तो सा प्यारा जरा जरा देश की आर्थिकता वास्ते जरा नाज इन्ना बड़ा पैदा करता अज उन्होंने अठ नौ महीने हो चले उन्होंने गल कहीं नहीं सुनी इस करके इन्होंने लोगों के विसरो करके कहना भी वे काबलों के लोग आ रहे भी गुस्सा कर रहे हैं मतलब जो चार साल हो गए उन्होंने बसा फ्री की लेडीज वास्ते किन्नर कहने साढ़े वास्ते कोई नहीं टिकट माफ की उन्होंने फिर चलो कर देखो पंजाब की सरकार मैं थोनू आई गल की है पंजाब की सरकार गैंगस्टर पाल रही है। मैं थोनू अज इत भाषण च भी कहा है कि जिन्हें एम एल ए है उन्होंने अपने हल्के गैंगस्टर पाले है, जिन्ना ड्रग्स का काम है जिन्ना एक्सटॉर्शन का काम है एम एल ए गैंगस्टर तो करा के लोगों लुट रहे हैं। ये तो माड़ी गल की हो सकती है कि स्टेट गैंगस्टर प्रोटेक्ट करती है, एडे एडे वे गैंगस्टर बाहरों लिया के सारी रखे है आ मिली भुगत इन्हों की जी सरकार बहुत डेंजरस खतरनाक काम किया जो तुम अज कि मर्जी शहर चले जाओ रोतियां ले जाए गैंगस्टर टेलीफोन करके लुटी जाते हैं, क्यों लुट रहे हैं क्योंकि खुली छुट्टी है कांग्रेस सरकार तो। मैं उही कह रहा सरकार नाल है गैंगस्टर के लोग दुखी है कैप्टन तो, कैप्टन ने बर्बाद करता पंजाब, पंजाब नाल झूठा पंजाबियों की भावना ना खेड़ के कोई बच नहीं सकता। देखो सेंटर की सरकार के मन च किसानों के प्रति मैं वही कहना एक नफरत जी जाग पी है, पंजाब के हर चीज़ उन्होंने ब्लेम करते लगे है। सो तुसी जे लिखिया प्रूफ दो नशे दे मुद्दे क्योंकि अपनी कमजोरियां नटोरे है, क्योंकि मैं तुम्हें अज गल की नशे नू पंजाब दे सरकार व्यापार बना लिया आ जड़े एम एल ए है आ गैंगस्टर पारी बैठे है सारे गैंगस्टर तुसी पुछ लो हल्के वाइज मैं फिरोजपुर गया उत्थों एम एल ए ने पाली बैठे है और देहाती फिरोजपुर के उत्थे एम एल ए जीरे वाले ने पाली बैठे है आ सारे अगे रखे गैंगस्टर जिन्हां नूं खुली छुट्टी दित्ती है नशा वेचण नूं ते उहनां नूं जद भी बार्डर के हालात खराब होए आ इह उजड़दे रहे आ इह मगर फिर इत्थे वसदे रहे आ जे फौज आउंदी सी उन्हां दी सेवा करदे रहे जिन्हां लोक किसानां ने बार्डर दिया ने फौज नूं संभालिया कि तुसीं समझ सकदे हो कि इहो जिहा कम करदे हाँ एका दुका जे कोई केस है उस पुलिस कार्रवाई करे मगर एक रंग ना 500 किलोमीटर के बार्डर के जय जवान जय किसान जोड़ा जिन्ह के न्याणे सरहदा से बैठे है जिन्हों के बच्चे सरहदा की रखवाली कर रहे उन्होंने बजुर्ग बार्डर उन्होंने इस तरीके बदनाम करना बहुत वाला पाप है। श्रोमणी अकाली दल इसकी निंदा भाईचारे जी बहुत देखो एक गल मैं दस दिया जी सेंटर की हमेशा ही पंजाब प्रति नीति कांग्रेस ने भी गोरियां तो काम सीख्या पाड़ो तो राज करो और जो अज की केंद्र की सरकार है जो किसानों
जो पंजाबियों नाल वितकराव कर रहे हैं। पता है कि पंजाबी सेवा भावना वाला लखा प्रवासी पंजाब च वसदे आ और पंजाब की इकोनमी से उन्हों का वड्डा योगदान है। अज उन्होंने पंजाब को अपनी धरती माँ अपना लिया, इसलिए पंजाबी वो ने जिहड़े लोगों का सत्कार करते हैं, फौजियों का सत्कार करते, कदे भी किसी नाल इह जिहा दुर्व्यवहार नहीं कर सकते। सेंटर नू इस तरीके नाल पंजाब दे किसानां नू एक माड़े रंग नाल रंगण की कोशिश से असी उहदी निखेधी करते हैं, निंदा करते जिन्ने कोविड वारियर रखे सारू नौकरी चो कढ़ता, यह झूठा सत्कार कहदा है। जिहड़े तुली लै भर के जिहड़े नैगेटिव नूं पाउणा दे मरीजां कोलों कई प्राइवेट हस्पताल खाके 21 लाख दा बिल बनाया। चविंडे तो साडा बुजुर्ग सी, 21 लाख दा कादा बिल बना, उहनां दे खिलाफ तां अज तक कार्रवाई कोई नहीं। करोना दे लई लड़ाई लड़नी चाहीदी, करोना दे रूल दे पालना करना चाहीदा, मगर मैं कप्तान साहब रात नूं तां तुसीं ला दिंदे हो सवेरे 5 बजे तक, ते करोना सवेरे जागदा पालना शुरू हो गई। गरीबां दी बाह फड़दी नहीं, एवें फजूल दे आर्डर कढ़ी जाने जिहदा असर कोई नहीं। रोकी रोकी दुखी ने लोकां नूं वैट दे रूप च, लोकां नूं बिजली दे दरां दे रूप च, आ माइनिंग माफिया 300 करोड़ माफ करता, शराब माफिया 600 करोड़ माफ करता, ते करोना वाले का की माफ किया, गरीब किसानों का की किया, गरीब व्यापारी का की किया, गरीब दलित परिवारों का की किया, जीरो। ये जिहड़े लॉपसाइडेड फैसले आ इहनूं दुरुस्त करना चाहीदा सरकार। लोगों ने चोन बोर्ड वालों सिक्ख्या विभाग लाइब्रेरियन 750 संबंधी इश्तहार जारी कर दिया गया है। यह प्रगटावा अधीन सेवावां चोन बोर्ड के चेयरमैन रमन बहर ने किया। उन्होंने दस्सिया कि बोर्ड की 25 मार्च में हुई मीटिंग में 2200 समय की भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू करने की प्रवानगी दी गई थी। इसके पहले पड़ाव वजो मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की सहयोग अगवाई हेठ पंजाब च विद्यालय मियार उच्चा चुकने सिक्ख्या विभाग में स्कूल लाइब्रेरी दिया 750 असामियां भरन लई 5 अप्रैल तो ऑनलाइन अर्जी लैण लई इश्तहार जारी किया गया। ਨਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ 400 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ PTC ਜਨਰਲ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਜਨਮ ਅਸਥਾਨ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਕੇ ਮਹਿਲ ਤੋਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਵੇਰੇ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੋਵੇਗਾ। ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਠ ਮਗਰੋਂ ਭਾਈ ਰਾਜਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗੁਰੂ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆਨੀ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਰਾਵਣ ਕਰਵਾਇਆ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਕੇਸਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਚਿੰਤਾ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਧਿਆਨ 'ਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮੁੜ ਵੀਕਐਂਡ ਲਾਕਡਾਊਨ ਲਾਉਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਲਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਕੈਪਟਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਦੇ ਦਿਨ ਲੋਕ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਪਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਸਮਾਪਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਧੰਨਵਾਦ।